हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी। आशा करते हैं अच्छे और स्वस्थ होंगे। आइए, एलेक्स राही .02 में आपका स्वागत है। तो चलिए आज हम एक नए सिरप के बारे में बात करते हैं जो कि एक बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा है। तो सबसे पहले सिरप का नाम आपको बता रहे हैं, ग्रीनलीटस है। इसका कंपोजिशन आप देख सकते हैं, टेरबुटालिन सल्फेट और ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड है। इन दोनों के मिश्रण से ये सिरप बनता है। इनका कहाँ कहाँ हम लोग इस्तेमाल करते हैं, आप सुन सकते हैं। इसका इस्तेमाल हम लोग अस्थमा, नलियाँ, फेफड़े, गले के संक्रमण, छाती में जकड़न, ऐंठन, म्यूकस बिल्ड, नाक बहने, छींकने, खुजली, आँखों से पानी निकलने, इन सभी कारणों में इनका उपयोग हम लोग कर सकते हैं। वही सबसे फर्स्ट बात है, बलगम जमने पर। बलगम जमा हो तो उसको जो है ये ढीला करके निकालने का भी काम कर सकता है। वही इनके डोज की बात करें तो 4 से लेकर 10 वर्ष के बच्चे को 5 ml 2 टाइम देना है।